अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय फर्स्ट व्लॉग। कल नहाना लें। नहाने के बाद मेरी कुछ शक्ल ऐसी हो गई है। पहले तो बदबू आ रही थी, अब तो खुशबू आ रही है। मेरा टॉमी है गुम हो गया है, पता नहीं कहाँ गया है। काफ़ी एक्सपेंसिव मेरा टॉमी था। तो अब जाता हूँ, देखता हूँ कि आया है तो उससे रोटी डालता हूँ। यार टॉमी बेवफा हो गया। मोहल्ले वाले बता रहे थे ना, वो कुछ 4-5 सहेलियों के साथ था। तो अब तो नहीं नज़र आ रहा। वो कल शाम का कह रहे हैं, कल शाम को था किसी सहेलियों के साथ। तो रोटी उसके लिए उठा कर बाहर आया था, तो है नहीं तो बकरियों को डाल देता हूँ। शोनो को, शोनो है मेरी शोनो, और ये है शोनो की माँ। तो प्रेगनेंसी में है और कुछ दिन तक इसका भी नोनो मोनो आ जाएंगे। दोनों कहते हैं टुकड़े शुकड़े ना करो, मैं खा लूँगी, आप ज़्यादा मेरी हेल्प ना करें। शोनो को बस खा लिया, मैं तो कहता हूँ मोनो को खा ला देता हूँ, क्योंकि ये प्रेगनेंसी में है पर इससे ज़्यादा ज़रूरत है डाइट की। जैन है मेरी जिंद, मेरी जान, मेरा क्लास फेलो। हमारा मूड बन रहा है ट्रेन पर सफ़र करने के लिए, इसीलिए अब मैं जैन के साथ स्टेशन पर आया हुआ हूँ। तो सोच रहे हैं कि कहाँ जाना चाहिए। तो करीब ही हमने सोचा है, जो स्टेशन है बड़ा बखर का, हमारा जो करीबी ज़िला लगता है वही स्टेशन जो है ना, वो बखर का है। तो जैन से पूछ रहा था कब ट्रेन आती है, कब जाती है, क्या हिसाब है, कब जाती है यहाँ से। इसकी कोई फिक्स टाइमिंग नहीं है ना यार, कब आती है कभी जाती है, कभी इधर क्रॉस हो जाता है किधर कहाँ हो जाता है। नहीं नहीं, मैं कहता हूँ ना, अब ना जो सुबह जाएं यहाँ से तो शाम को वहाँ से वापस आएं शाम सुबह। सुबह यहाँ से 11 बजे 11:30 के दरमियान यहाँ से जाती है गाड़ी ट्रेन। अच्छा और फिर उसका फिक्स टाइम नहीं है ना आने का, कभी 7 बजे पहुँच जाते हैं, कभी 7:30, कभी 8 भी हो तो जाते ठीक है हैं। ना, फिर वहाँ व्यू व्यू ले लेंगे। हाँ चलो कोई मसला नहीं है। तो फिर संडे का प्रोग्राम पक्का करें। इंशाल्लाह टिकटें इंशाल्लाह। कटवा कर जाती हाँ हैं संडे की। इंशाल्लाह इंशाल्लाह। बस टिकटें अब कटवा रहे हैं हम। हाँ बस हमारा मूड पक्का अब बन गया। हाँ जी हाँ। यहाँ से जो क्लास फेलो थी तुम्हारी, हाँ जी। असरा मुझे यहीं से छोड़ कर गई थी। वो उसका घर भी बखर है ना। हाँ जी हाँ जी, उससे बस मिलने वहीं जाएंगे हम बख्तर इंशाल्लाह। मेरा जो है ना अंदर से माउथ ख़राब हुआ था, मतलब कि गर्म चाय पीने की वजह से ना, तो अंदर से माउथ ख़राब हो गया था और जो खट्टी वगैरह चीज़ें थी ना, वो नहीं खा सकता था। अब ना मेरा माउथ अंदर से बिल्कुल ठीक हो गया, और कितने दिनों से मैंने समोसे नहीं खाए, क्योंकि समोसा ना मेरी फेवरेट डिश है। तो आज ना मेरा मूड बना है समोसे खाने पर। बहुत ज़्यादा भूख लगी हुई, इसी वजह से दुकान बंद होने से पहले पहले मैंने समोसों वाली दुकान पर पहुंचना है, क्योंकि रात हो चुकी है। समोसे मैंने आज ज़रूर खाने। नंबर 1 समोसा प्लेट मेरे तक पहुंच चुकी है अब। चन्या, तेरे समोसा का कोई मोल नहीं है। गल तू क्यों नहीं समझता है।